हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। आई होप आप सब अच्छे हो एंड मैरी क्रिसमस टू एवरीबॉडी। आज मैं वापस आ गया हूँ एक नई यूट्यूब वीडियो के साथ और वो होने वाली है अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियो ऑफ दिस बोया BY M1 माइक्रोफोन के बारे में, जो मैंने आज ही परचेज़ किया है। बेसिकली ये प्रोडक्ट होने वाला है एक क्रिसमस प्रेजेंट मेरे लिए, क्योंकि मैं कुछ टाइम पहले गया था जयपुर एक शॉर्ट ट्रिप पर और मेरा पुराने वाला माइक्रोफोन गुम गया था। तो मैंने सोचा क्यों ना अपने सेटअप में एक अपग्रेड किया जाए और मैंने ये माइक्रोफोन परचेज कर लिया। तो ये होने वाली है एक अनबॉक्सिंग वीडियो और मैं इसमें एक ऑडियो क्वालिटी का टेस्ट भी करूँगा, बेसिकली एक कंपेरिजन टेस्ट मेरे नाइकॉन के कैमरे के इनबिल्ट माइक्रोफोन और इस माइक्रोफोन में, और मैं करंटली यही माइक्रोफोन यूज़ कर रहा हूँ। सो लेट्स जंप इनटू द वीडियो। अब मेरे पास आ चुका है ये माइक्रोफोन का बॉक्स। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बॉक्स के बारे में। फ्रंट साइड पर हमें देखने को मिल जाती है बोया की ब्रांडिंग, प्रोडक्ट का डिज़ाइन और यहाँ पर प्रोडक्ट का नेम BY M1। इस साइड पर हमें एक छोटी सी स्लिप मिलती है जिस पर हमें कोड मिलता है जिससे हम इस प्रोडक्ट की ऑथेंटिसिटी को वेरीफाई कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इस बॉक्स की बैक साइड की। हमें यहाँ पर इस माइक्रोफोन के कुछ फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस देखने को मिल जाती हैं। अब हम करते हैं इस बॉक्स को ओपन और देखते हैं इसके बॉक्स कंटेंट्स। बॉक्स को खोलने पर हमें सबसे पहले देखने को मिलता है एक पाउच। इस पाउच में हमें मिलती हैं टोटल दो चीज़ें। सबसे पहले हमें मिलता है एक क्लिप उस माइक को अपनी टी शर्ट या शर्ट के साथ लगाने के लिए, और हमें एक मिलता है ये अडेप्टर इस माइक को एम्पलीफायर से कनेक्ट करने के लिए। अब हम बात कर लेते हैं अगले बॉक्स कंटेंट की, और वो है एक यूज़र मैनुअल। हम इसे पढ़कर आसानी से सारी इन्फॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं कि इस प्रोडक्ट को हम कैसे यूज़ करें। अब हर चीज़ को साइड रखते हुए हम बात कर लेते हैं मेन बॉक्स कंटेंट की, और वो है ये माइक्रोफोन। हमें माइक्रोफोन पैक्ड मिलता है इस ब्लैक कलर के पाउच में जो कि लेदर से बना हुआ है, और ये इस प्रोडक्ट को काफ़ी अच्छी प्रीमियम फील देता है। हम इसे यूज़ कर सकते हैं एज अ कैरिंग केस टू कैरी द माइक्रोफोन। इस पाउच को खोलते ही हमें मिलता है अपना रियल प्रोडक्ट जो कि है माइक्रोफोन इटसेल्फ, और ये देखने में काफ़ी हैवी और हेक्टिक लगता है। हमें इस माइक्रोफोन में टोटल 4 कंपोनेंट्स मिलते हैं। सबसे पहले हमें ये माइक्रोफोन मिलता है, फिर दूसरी साइड पर हमें मिलता है ये 3.5 का जैक, और एक ये सिलेंड्रिकल एरिया जिसके अंदर बैटरी स्टोर होती है, और ये एक 6 मीटर लॉन्ग वायर। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस सिलेंड्रिकल कंपार्टमेंट की। इस सिलेंड्रिकल कंपार्टमेंट को खोलने पर हमें देखने को मिलती है एक बैटरी। तो ये बैटरी कुछ इस तरह से इस माइक्रोफोन में फिट होती है, और उस बैटरी कंपार्टमेंट के बिल्कुल नीचे हमें देखने को मिल जाता है एक छोटा सा ट्रिगर, जिसे अगर हम ऊपर करेंगे तो हम उसे कैमरास के साथ यूज़ कर सकते हैं, और उसे नीचे करने पर हम उसे स्मार्टफोन्स के साथ कंपैटिबल बना सकते हैं। तो ये थी अनबॉक्सिंग ऑफ दिस बोया M1 माइक। तो अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस के बारे में, और एंड में आपको बताऊंगा कि मैंने ये माइक लेना क्यों प्रेफर किया और इसकी एक छोटी सी डिसएडवांटेज। अब हम बात करते हैं इसके कुछ मेन फीचर्स के बारे में। सबसे पहले हमें मिलती है 3.5 जैक की सपोर्ट, जिससे हम इसे किसी भी कैमरा, स्मार्टफोन या एक पीसी से कंपैटिबल कर सकते हैं। और सेकेंडली हमें मिलती है 6 मीटर लॉन्ग वायर, विच आई थिंक इज़ द मेन रीज़न कि मैंने ये प्रोडक्ट परचेज़ करना प्रेफर किया, क्योंकि मैं अपने कैमरा से काफ़ी दूर जाकर भी अच्छी क्रिस्प एंड क्लियर साउंड रिकॉर्ड कर सकता हूँ। देन हमें इसमें 360 डिग्री साउंड की सपोर्ट मिलती है, जिसका मतलब है कि ये साउंड हर जगह से कैप्चर करेगा और नॉइज़ को अच्छी तरह से फ़िल्टर करके हमारे तक एक क्रिस्प एंड क्लियर आउटपुट पहुंचाएगा। अब आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कुछ टेक्निकल डिटेल्स, जिसके बारे में मैं बिल्कुल भी बात नहीं करूंगा क्योंकि मुझे भी इसके बारे में नॉलेज नहीं है। अगर आपको ये पढ़नी है तो आप ये अपनी स्क्रीन को पॉज करके ये सारी डिटेल्स पढ़ सकते हैं। अब मैं बात कर लेता हूँ इसकी एक डिसएडवांटेज की, जो आई थिंक कि शायद मुझे दिक्कत दे सकती है, और वो है इसका बैटरी ऑपरेटेड होना। तो मुझे इसे हमेशा चलने के लिए मुझे एक बैटरी की ज़रूरत होगी जो उस सिलेंड्रिकल कंटेनर में पड़ेगी। तो आई थिंक मुझे एक काफ़ी साथ में कुछ बैटरीज कैरी करनी होंगी, विच आई थिंक इज़ नॉट अ बिग डील, पर वो बैटरीज होना काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि उसके बिना माइक बिल्कुल भी ऑपरेटेबल नहीं होगा। तो अब हम कर लेते हैं इसका ऑडियो कंपैरिजन विद द इनबिल्ट माइक्रोफोन ऑफ माय कैमरा विच इज़ द निकॉन D5600। तो अभी जो साउंड आप सुन पा रहे हैं वो रिकॉर्ड हो रही है मेरे कैमरा के इनबिल्ट माइक्रोफोन से, और अब मैं स्विच करूंगा इस बोया के माइक्रोफोन में और देखते हैं किसकी साउंड क्वालिटी बेटर होती है। तो नाउ आई विल स्विच इन 3, 2, 1।
अभी जो आप साउंड सुन पा रहे हैं वो रिकॉर्ड हो रही है मेरे इस बोया M1 माइक्रोफोन से, और आई थिंक बहुत ज़्यादा डिफरेंस है क्योंकि पहले इनबिल्ट माइक्रोफोन में काफ़ी नॉइज़ कैप्चर कर रहा था वो, और इसमें नॉइज़ अच्छी तरह से फ़िल्टर होकर मुझे क्रिस्प एंड क्लियर आउटपुट मिल रही है। अब हम बात कर लेते हैं इस प्रोडक्ट के प्राइस की। अमेज़ॉन पे हमें ये मिल रहा है 650 रुपीज़ का, बट मैंने ये ऑफलाइन मार्केट से ही ख़रीदा 750 रुपीज़ में। बट आई थिंक ये काफ़ी अच्छी डील थी क्योंकि अगर मैं इसे अमेज़ॉन से ऑर्डर करता तो इसे कम से कम 5 से 6 दिन लगते आने में, और मैं इतनी वेट बिल्कुल भी नहीं कर सकता था। एट द एंड मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है, और मैं आपको डेफिनेटली रेकमेंड करूँगा कि आप इसे बिल्कुल बाय करें कि अगर आप कोई वीडियोस बनाना चाहते हैं, हाई क्वालिटी की ऑडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं। और मैं आपको आने वाली वीडियोस में इसका रिव्यू दूंगा कि ये अलग अलग कंडीशंस में कैसा परफॉर्म करता है। सो गाइज दैट इज़ ऑल अबाउट दिस अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू वीडियो। और अगर आपके कोई भी सजेशंस हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखें, और अगर इस वीडियो ने आपको किसी भी तरीके से हेल्प की सो प्लीज़ हिट द लाइक बटन एंड ऑल्सो कंसीडर हिटिंग द सब्सक्राइब बटन फॉर द अमेजिंग अपकमिंग कॉन्टेंट। एंड नाउ आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वन।